हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक एंड थैंक यू फॉर वाचिंग माय चैनल। फ्रेंड्स, आज के इस सेशन में मैं आपको मटेरियल नाउन्स के बारे में बताने वाला हूँ। सो गाइस, लेट्स लर्न समथिंग न्यू टुडे। द मटेरियल्स और सब्सटेंसेस फ्रॉम व्हिच द थिंग्स आर मेड आर कॉल्ड मटेरियल नाउन्स। दोस्तों, ऐसे मटेरियल्स या सब्सटेंसेस जिनके थ्रू हम कोई चीज बनाते हैं, किसी थिंग को बनाते हैं, उनको हम मटेरियल नाउन कहते हैं। द मटेरियल नाउन्स आर ऑलवेज यूज्ड इन द सिंगुलर फॉर्म। दोस्तों, मटेरियल नाउन्स जो होते हैं उनकी एक फीचर ये होती है कि वो हमेशा ही सिंगुलर फॉर्म में यूज किए जाते हैं। नो आर्टिकल इज यूज्ड बिफोर देम। दोस्तों, मटेरियल नाउन्स की दूसरी फीचर ये होती है कि इनके पहले हम कभी भी आर्टिकल्स का यूज नहीं करते हैं। यानी कहने का मतलब ये है कि मटेरियल नाउन्स के पहले ए या एन का यूज बिल्कुल भी नहीं किया जाता है। तो दोस्तों, चलिए अब मटेरियल नाउन्स के कुछ एग्जांपल्स देखते हैं। वुड, वाटर, कोल, गोल्ड, मिल्क, आयरन, सीमेंट, कॉपर, ग्लास, स्टील,